सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों टेक्निकल गुरु रामलगन चैनल को और साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारा हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मेरा नाम है रामलगन भंडारी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल टेक्निकल गुरु रामलगन। दोस्तों, आप पहले अलग अलग नंबर पे अलग अलग रिंगटोन रखते थे, लेकिन अब ऐसे एप्लीकेशन आ गया है जो आप अलग अलग नंबर पे अलग अलग वीडियोज़ रख सकते हैं। हाँ जी दोस्तों, ये बात सच है। तो सबसे पहले प्ले स्टोर में जाने के बाद आप सर्च कीजिए वीडियो कॉलर आईडी। तो दोस्तों, आपके पास कुछ इस तरह की इंटरफेस खुलेगी। तो आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा। मैंने इसे पहले से इंस्टॉल कर रखा है, इसलिए मैं इसको ओपन करता हूँ। ओपन करते हैं और यहाँ आने के बाद आप प्लस के आइकन पे क्लिक कीजिए और यहाँ आपके नंबर आ जाते हैं। तो आप कोई भी अपना नंबर चूज़ कीजिए जिस पे आप वीडियो रखना चाहते हो। तो मैं ये अपना उमेश अंकल नाम के आदमी पे वीडियो रखता हूँ। और यहाँ पे ये जो है इस कॉर्नर पे प्लस का निशान और उस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे आने के बाद अपना वीडियो सिलेक्ट कीजिए जो आप रखना चाहते हो। तो मैं ये वीडियो सिलेक्ट करता हूँ। तो देखिए दोस्तों, हो गया। अब मैं उस नंबर से कॉल करूँगा अपने मोबाइल में। लो दोस्तों, मैं कर रहा हूँ अभी। तो देखिए दोस्तों, जैसे ही कॉल आया वैसे ही वीडियो ओपन हो गया। तो हो गया दोस्तों। अब मैं फोन करता हूँ दिस लाइन। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द मिलती रहे। तब के लिए धन्यवाद दोस्तों हमारे वीडियो देखने के लिए।